हे गाइस, सत श्री अकाल। तो कैसे है आप लोगों का हलचल? आज ब्लॉग बना रहे हैं अभी हम लोग। तो प्रैंक का जो लोकेशन है वही ढूंढ रहे हैं। आके पूरा चौंक गया क्योंकि 3 महीने बाद इधर हम लोग आ रहे हैं। सिटी सेंटर का हालत देखो और पहले का ब्लॉग देंगे चेक करके। गाइस हम लोग ब्लॉग स्टार्ट कर रहे थे, हमारा पब्लिक हम लोग को देख के हंस रहा है यार। गौड़ में फंसा गया है वैसे। कैसे हो? अभी हम लोग सोच रहे हैं किधर से हम लोग शूट करेंगे। आज कैमरा भी लेके आया है, तो किधर हम लोग का मतलब शूट करने में आसानी होगा और गार्ड लोग क्या बोलेगा कि नहीं पता नहीं। तो चलो देखते हैं आगे जाके ना। अभिजीत भी अभी ब्लॉग स्टार्ट करेगा तो थोड़ा थोड़ा करके आप लोगों को दिखाएंगे किधर से हम लोग शूट करते हैं प्रैंक। तो आज का जो प्रैंक है आप लोगों को जरूर देखने को मिल जाएगा, इधर थोड़ा मिल जाएगा और जो मेन चैनल है उधर जाके पूरा प्रैंक देख लेना आप लोग। तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट कुछ देर बाद सेट करने वाले। टाइम नहीं है, 2-2:30 बज रहे हैं। कैमरा में सेट करेंगे अभी, तो आप लोग वीडियो में बने रहना। शूट हो रहा है प्रैंक, इधर से कैमरा से शूट हो रहा है, एक सौरभ कर रहा है और वहाँ पर प्रैंक हो रहा है बहुत ही शानदार से। वहाँ पर एक गोट दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पर व्हाइट कलर का ड्रेसअप से लगाया हुआ है। वो गोट कहाँ यार, जूम भी नहीं हो रहा है। और यहाँ पर है सौरभ और यहाँ पर है कुछ टॉन सब। क्या तू लोग आज वीडियो नहीं बनाएगा? हाँ बनाएंगे। कब बनाएगा तू? थोड़ी देर बाद। तू मैं क्या बोलूँगा, कब बनाएगा तू वीडियो? अभी बनाएगा? हाँ। ठीक है ठीक। गाइस अभी गौर का शूट हो गया है, तो 1-2 शूट बाकी है, तो अभी मेरा वाला होगा। लेकिन उधर एक बहुत कैसा हुआ था रिएक्शन? बहुत अच्छा रिएक्शन ही ले पाया। 3 महीने बाद ना आया ना, तो थोड़ा डर लग रहा था, तो इसलिए मैं रिएक्शन नहीं लिया उधर का। तो अभी लोकेशन अलग है, पहले जब इधर आए थे इधर ही बनाएंगे सोच रहे हैं। तो अभी कैमरा सेटिंग वेटिंग करके मेरा वाला पार्ट है, तो मिलता है बहुत जल्दी। अभी मेरा फिलहाल हो गया है उधर का कंप्लीट, तो गौड़ का तो पहले ही हो गया था। मरना क्या भोसड़ी पे? मरना तेरे को डर नहीं लगता? जिसका 3 या 4 शॉट हुआ है ना, 3 या 4 फेल हो गया, 2-3 फेल हो गया। मेरा भी फेल हुआ था, मतलब 3-4 महीने बाद आ रहे हैं ना हम लोग, इसलिए थोड़ा फेल हो रहा है। तो अभी फिलहाल देखते हैं। और इधर बहुत प्रॉब्लम हो रहा है कैमरा करने में, वो लोग भी आ गए हैं उन लोगों का शूट करने के लिए। तो अभी फिलहाल हम लोग थोड़ा रेस्ट करेंगे उधर जाके, पीछे हो जाएगा ना। चलो चलते हैं उधर चलेंगे। फाइनली एक बार कंप्लीट हो चुका है जो वीडियो हम लोग का, ठीक है गाइस। तो ये लोग क्या कर रहा है यार, वो लास्ट हो रहा है, ब्लॉग बना रहे कि मारूल दे रहे। फार्मूल नहीं दे रहा भाई, बोले कुछ बोल भाई। नहीं बोलेगा भाई, ये लोग नहीं बोलेगा, कुछ तो बोल देगा। लास्ट वाला वो वीडियो है ब्लॉग, देखो ये देखो क्या कर रहा है। हो गया, अभी हम लोग घर जाने वाले हैं। तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, और प्रैंक चैनल में जरूर जाना। मेन चैनल में डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और इंस्टाग्राम पे जरूर आ जाना भाई। अब तू कुछ बोल दे भाई, तू बोल दे। अबे मैं हिलाया नहीं सुबह से। नहीं देखा जा रहा यार, नहीं देखा। अबे क्या बोल दिया भाई? हिलाया नहीं? कौन? अबे हाथ ओ हाथ मेरा टूट गया हाथ। वो उसका टूट चुका है उसका हाथ, इसलिए वो ऐसा बोल रहा। ठीक है तो गाइस, तो मिलते हैं वो जल्दी। तो ठीक है अभी चलते हैं, लेना है। बाय बाय।